अभी आपने देखा कि आगे के सस्पेंशन से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, तो हमने गाड़ी को रैंप पे लिया और रैंप पे लगाने के बाद चेक किया। अभी इसमें जो जो पार्ट्स न्यू लगने की रिक्वायरमेंट रहेंगी उन पार्ट्स को, सारे पार्ट्स को हम न्यू पार्ट्स के साथ रिप्लेस करने वाले हैं। वन बाय वन हम सारे न्यू पार्ट्स यहाँ पर रिप्लेस कर रहे हैं। फाइनली सस्पेंशन का जो प्रॉब्लम था सारा सक्सेसफुली वर्क हो चुका है और यहाँ पर न्यू पार्ट्स के साथ सारे पार्ट्स को हमने रिप्लेस कर दिया है। हमारे वर्कशॉप में ऑल ब्रांड्स की कार के सस्पेंशन रिलेटेड सारे वर्क किए जाते हैं। हमारा वर्कशॉप है वाकड हिंजवाड़ी पुणे में। फाइनली सस्पेंशन का जो काम था वो सक्सेसफुली हो चुका है। अभी गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, गाड़ी बिल्कुल हो गया है ओके।